तो फ्रेंड्स अभी हम ड्रा करते हैं प्रोजेक्शन ऑफ पानेट रिवेट। तो इसके लिए भी हमारे पास कांस्टेंट फार्मूला एक, इसके लिए सबसे पहले एक एंगल दिया हुआ है 15 डिग्री, ये कांस्टेंट होगा पानेट रिवेट के लिए। और ये दी हुई है द लेंथ ऑफ द हेड, ये उसका फार्मूला है O = 0.5 इंटू डी। तो डी हमारे पास 25 है, इसको 0.5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास 12.5 आ जाएगा। सबसे पहले क्या सेंटर लाइन ड्रा करेंगे, उसके बाद थिकनेस ऑफ द रिवेट 12.5 सेंटर लाइन के दोनों तरफ मार्क करेंगे। और यहाँ पे भी मार्क कर लेंगे। और लेंथ है हमारे पास रिवेट की 7.5 सेंटीमीटर ड्रा कर लेंगे। और 7.5 भी यहाँ पे ड्रा कर देंगे। ये हमारे पास आ गई लेंथ ऑफ द रिवेट। अब हम इसकी थिकनेस ड्रा करेंगे। थिकनेस हमारे पास गिवन है 25 mm, तो हम उसका 40 mm उसका हाफ कर लेंगे, 20 एक साइड पे 20 एक साइड पे। अब हम यहाँ पे ड्रा करेंगे 17.5, जो कि हमें इस फार्मूले से मिल जाएगा। यहाँ पे हमें पॉइंट कर लेंगे 17.5 और इसी तरह यहाँ इस साइड्स पे भी कर लेंगे। 17.5 यहाँ पे मार्क कर लेंगे 17.5। यहाँ इसको हम डॉटेड लाइन लगा के मिलाएंगे, क्योंकि ये लाइंस हमारे पास दूसरी साइड पे होंगी। दोनों का हम यहाँ पे 40 ड्रा कर देंगे। अब हमने यहाँ पे 17.5 जो है यहाँ पे हमने 12.5 सेंटीमीटर नीचे जाना है। 12.5 इस साइड पे भी 12.5। अब यहाँ पे हमने इस पॉइंट पे जो एंगल ड्रा करना है वो है 15 डिग्री का। तो एंगल ड्रा करने का तरीका है कि हम कंपास प्रोटेक्टर लेंगे, इसे इस पॉइंट के ऊपर रखेंगे और इस साइड से हम 15 डिग्री काउंट करेंगे। 10 एंड 15 और इसी तरह इस साइड पे भी हम 15 डिग्री मार्क करेंगे। यहाँ पॉइंट के ऊपर रखेंगे 10 और ये 15। अब इसको हम मिला देंगे।
इस साइड पे भी। ये हमने 15 डिग्री का एंगल ड्रा कर दिया है और इसके इसी लाइन को हम यहाँ पे ऐसे 15 डिग्री पे ऊपर मिला देंगे और इसी तरह यहाँ पे 15 डिग्री पे ऊपर मिला देंगे और जो एक्स्ट्रा लाइंस अब हमने ये रिमूव कर देंगे। और इसके अलावा ये वाली जो लाइन है ये भी हमने डॉटेड शो करनी है। इसके बेस बना देंगे हम सेम वे से। ये बन गई इसकी बेस। मेजरमेंट्स लिख देते हैं। ये वाली मेजरमेंट है हमारे पास 12.5 ये इसकी लेंथ है। 75 mm। बंद तो नहीं ना की, पास करनी थी।